People had a lot of money before, so they went to bank and made certificate of deposits. I have made the video, go and look at it. After some days, they felt that this is not earning them more money and they are locked into a particular interest for a certain period of time. This was observed by a lot of online banks. Alright, let me tell you, there are two types of banks. Number one, brick and mortar banks, jinka location hai, jinka physically location hai, aur eet aur patthar se banaya hai. Number two is online bank, matlab inka koi ek physical address nahi hai, sab kuch online chalta. तो ऐसी बैंक थी कैपिटल वन, इन्होंने देखा 2000 में कि भाई ये सर्टिफिकेट ऑफ डिपॉजिट थोड़ा ना फ्लेक्सिबिलिटी नहीं देता लोगों को. सो दे सॉ अ नीड ऑफ एन इन्वेस्टमेंट वेयर पीपल आर नॉट टाइड टू अ पर्टिकुलर टर्म एंड थोड़ा फ्लेक्सिबिलिटी भी मिले. एंड दैट्स व्हाट इज हाई यील्ड सेविंग्स अकाउंट, HYSA. लेट मी डिफाइन HYSA, हाई यील्ड सेविंग्स अकाउंट. जब भी अगर मुझे कोई प्रॉब्लम दिखे ना, तो आई ट्राई टू डिकम्पोज इन टू अ सिंपलर सोल्यूशन. लेट मी डू इट, लेट मी टेल यू हाउ. So H मतलब high, मतलब more than usual. Yield मतलब return और जो profit मिलता है. SA मतलब savings account, मतलब एक saving account है जहां पे मुझे high interest मिलेगा. वो सब ठीक है KT, but tell me the difference between certificate of deposit and HYSA. HYSA में you have lot of flexibility to withdraw the amount and you don't have to pay any penalty for that. And there are lot of advantages which we'll talk in this video. This is a good segue to get into a section where I'll tell you what all factors that you have to consider before opening HYSA account. Alright guys, तो मैं nerdwallet.com में हूँ. Usually I get into this website because I feel this is legit and जो information दिया है वो kind of collective information है of all the Google का इतना जो ocean है. So if you see this, it's for March 24 and I'm recording this video in 24 March only. But if you see it in 25, so hopefully you'll get this link when you Google search it. Alright, so if you see this, this is a bank called Sophie. They don't have, I'm pretty sure that they don't have a physical location. They are online bank, जैसे मैंने बोला. And these are the only banks which offer good APY. Or if you don't know what APY is, I have explained that in my previous certificate deposits video. Go and check it out. So APY is 4.6, and that's the first thing that you would consider. The first factor that you would consider is consider the APY. जो भी अच्छा देगा, you can go for it. Or at least you can shortlist it. जैसे कि पकड़ के चलो Ever Bank, okay? Ever Bank जो है, it is giving you 5.15% of APY. Okay? That's the best deal. Right, but the thing is, Ever Bank आप बोलोगे कि कभी सुना नहीं है. So what you can do is you can copy this and you can go to Google and look for some Google reviews. See if people have raised any complaints against this bank. बहुत कम chances है कि इधर ऐसे मतलब fake वाले bank open होंगे online, क्योंकि कैसा है वो सब FDIC insured रहते हैं. Right, second factor that you have to consider, wherever you're opening, make sure your bank is FDIC insured. मतलब the catch is FDIC insured जो है that will insure only $250,000. इतना ही वो मतलब insure करते हैं. But I'm pretty sure कि भाई उससे ज़्यादा आपको invest नहीं करना है. And the reason is, अगर आपको invest करना होता then you would have hired a CPA to do it. क्योंकि आपके पास भी उतना पैसे फिलहाल के लिए नहीं है, मेरे पास भी फिलहाल के लिए नहीं है. I am also sailing in the same ship as you are, so you don't have to worry about that. So first thing you have to make sure API, and second API. In the last video maybe aise hi bola tha main, API bola tha, I don't know why. API is like IT ka ek term hai, but whatever, APY. Or next, second thing is you have to do FDIC validation. Third thing is you have to make sure ki if they have any minimum balance requirement, jaise ki Ever Bank ka hai, they don't have any minimum balance, which is good. Baki ka with 1000 रहे कि $1 है, आई डोंट नो, मे बी कुछ तो रहेगा इनका मतलब प्रिंटिंग मिस्टेक या कुछ तो रहेगा. बट अमेरिकन एक्सप्रेस इज ऑल्सो गुड. बट इफ यू लुक एट CIT बैंक, डोंट गो विद, ये सिटी बैंक नहीं है, CIT बैंक. ये शायद मुझे वही नाम से सिनोनिमस नाम जो है वो डालते हैं शायद. तो ये जो है ये ऑफर कर रहा है 5.05%, बट दे आर सेइंग कि यू नीड टू हैव $5,000 ऑफ मिनिमम बैलेंस. राइट, लेकिन मैं क्यों करूँ, why I have to put it, right? क्योंकि वो 5000 ऐसे ही पड़ जाएंगे उसके, right? तो नहीं चाहिए मुझे, मिनिमम बैलेंस जीरो ही चाहिए. तो मिनिमम बैलेंस जीरो मुझे लगता है कि सबसे अच्छा Ever Bank है. राइट, सो इफ आई हैव टू ओपन इट टुडे, व्हाट आई वुड डू इज Ever Bank के बारे में रिसर्च करूंगा एंड डायरेक्टली आई विल ओपन इट. पकड़ के चलो अगर मैंने डिसाइड किया कि Ever Bank करना है, तो मैं ये चेक करूंगा Ever Bank में ATM एक्सेस है कि नहीं. राइट, जैसे मैंने बोला कि फ्लेक्सिबल है. राइट, फ्लेक्सिबल मतलब क्या है,
आपके और पैसे में के बीच में जो फ्लेक्सिबिलिटी है वो ईजी रहनी चाहिए, राइट। सो ATM अगर एक्सेस है, यू कैन डायरेक्टली गो एंड यू कैन विड्रॉ द मनी। सो दिस इज वॉट आई वुड चेक, जाके देख लो कि ATM है कि नहीं। इफ देर इज नो इन्फॉर्मेशन इन देयर वेबसाइट, मेक श्योर टू कॉल द कस्टमर केयर। एंड द रीजन फॉर कस्टमर केयर इज जस्ट बिकॉज ऑनलाइन बैंक्स हैव गुड कस्टमर केयर सर्विस। सो कॉल पे वो लोग सब एक्सप्लेन करेंगे। आप मतलब ऐसे डायरेक्टली कॉल पे जाके बोल सकते हो कि मुझे तुम्हारे बैंक पे विश्वास नहीं है। आई थिंक दे विल एक्सप्लेन यू कि भाई ये है बैंक, हमारी बैंक FDIC इंश्योर। लाइक दिस इज द डिफरेंस बिटवीन ऑनलाइन एंड ऑफलाइन बैंक। ऑफलाइन बैंक में क्या होता है, ऑफलाइन बैंक में अगर आप कस्टमर केयर को कॉल करते हो, दे विल टेल कि ओके विजिट नियरेस्ट ब्रांच एंड ट्राई टू फाइंड आउट ऑल द इन्फॉर्मेशन। फॉर दैट यू हैव टू शेड्यूल एन अपॉइंटमेंट इन US, उधर जाओ वो सब इन्फॉर्मेशन करो। बट ऑनलाइन थिंग में कितना ईजी है, राइट, जस्ट कॉल देम, आस्क देम, दे विल सेंड यू ऑल द डॉक्यूमेंट्स। बट ओनली थिंग इज यू नीड टू हैव टाइम टू रीड इट। उसके बाद फैक्टर आता है कि लिमिट ऑन विथड्रॉयल्स, राइट। थोड़े थोड़े ATM बैंक्स के थोड़े लिमिट रहता है, यू हैव टू फाइंड आउट दैट ऑल्सो, राइट। कभी अगर जरूरत पड़ी 10,000-12,000, यूजुअली उतना निकाल नहीं सकते, बट एटलीस्ट वॉट एवर यू नीड टू नो लिमिट इन योर माइंड बिफोर विड्रॉइंग। क्योंकि अगर आपका इमरजेंसी फंड किधर मतलब इधर ब्लॉक करते हो HYSA में, सो तुम लोगों को अगर लिमिट पता है तो एटलीस्ट यू कैन कन्विंस योर माइंड कि भाई इतने पैसे मैं इस टाइम पे निकाल सकता हूँ। उसके बाद फैक्टर दैट यू हैव टू कंसिडर इज ईज ऑफ ट्रांसफर। Ease of transfer मतलब सी HYSA is something you'll use for money, you'll park money there, right? But you'll have to transfer that money from your salary account money, right? Yet transfer should be very easy, right? मतलब both these banks should be able to talk to each other आराम से एकदम seamlessly. ओके, नाउ आप मुझे बोलोगे कि भाई केटी टेल मी हाउ दिस इंटरेस्ट इज कैलकुलेट, मुझे मंथली मिलेगा, मुझे क्वार्टरली मिलेगा, मुझे एनुअली मिलेगा, या कैसे मिलेगा मुझे, प्लीज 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 ब्लो। इंटरेस्ट इज कंपाउंडेड डेली एंड कैलकुलेटेड ऑन 365 एंड 366 अ डे बेसिस। रीजन 366 इज बिकॉज 2024 जब ये जो रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ 2024 में कर रहा हूँ, 2024 इज अ लीप ईयर, सो 366 डेज। इंटरेस्ट फॉर ए चेकिंग एंड सेविंग अकाउंट इज क्रेडिट ऑन मंथली बेसिस, मंथली पैसे मिलेंगे। सो लेट्स कंसिडर नाउ यू हैव 20,000, यू ओपन एन HYSA फॉर 5.12%। सो आई हैव कैलकुलेटेड दिस फॉर 3 months, जनवरी, फरवरी एंड मार्च। जनवरी में 31 days रहते हैं, सो 20,000 तुम्हारा जो बैलेंस है 5.12 divided by 100 because that's your APY, and 31 divided by 366, 31 because January mein 31 days hai, and as I said we have to consider days also the number of the days in the year too. To iska interest aata hai around $86, to total balance hamara hota hai 20,086. फेब्रुवरी में 29 डेज है, वी विल टेक द प्रीवियस बैलेंस दैट इज 20,086 इनटू APY जो भी हमारा है इनटू नंबर ऑफ डेज डिवाइडेड बाय नंबर ऑफ द डेज इन द ईयर्स, तो 81.24 इसका इंटरेस्ट आता है, तो टोटल बैलेंस विल बी 2167.24। मार्च में अगेन 31 डेज है, तो 2167 इज माय वर प्रीवियस बैलेंस इनटू APY इनटू नंबर ऑफ डेज डिवाइडेड बाय नंबर ऑफ डेज इन द ईयर इज इक्वल टू 87.35, मतलब बैलेंस 22.54.59, मतलब कुल मिला के 3 महीने में यू गेट अराउंड 254 इंटरेस्ट फॉर 5.12 APY। कंपेयर करते हैं कि ये हाई यील्ड अकाउंट वर्सेस सेविंग्स अकाउंट के बीच में, ठीक है। इंटरेस्ट रेट हाई यील्ड में थोड़ा हायर ही रहता है जैसे आपको पता है, ट्रेडिशनल में थोड़ा लोअर रहता है या बिल्कुल नहीं रहता। जैसे कि मैंने मेरे दो बैंक्स है, एक बैंक बैंक ऑफ अमेरिका है, उधर कुछ इंटरेस्ट नहीं देता, लेकिन जो DCO है ये थोड़ा मंथली कुछ तो मुझे लगता है 2-3% कुछ तो देता है, लेकिन कमी है, राइट। तो मिनिमम बैलेंस ऑफन हायर है, हाई यील्ड में ऑफन हायर बोलते हैं, लेकिन थोड़े आजकल इंटरनेट बैंक ओपन हुए हैं विच डोंट हैव मिनिमम बैलेंस एंड यू हैव सीन दैट। ट्रेडिशनल में यूजुअली लोअर रहता है। फीस एंड चार्जेस हाई यील्ड में फीस रहते हैं, थोड़े बैंक्स थोड़े इधर उधर रखते रहते हैं, सो फॉर दैट रीजन यू हैव टू कॉल द बैंक। जैसे मैंने बोला कस्टमर केयर रिप्रेजेंटेटिव, दे आर वेरी गुड ऑनलाइन बैंकिंग में, दे विल एक्सप्लेन यू इफ देर आर एनी फीस मिसलेनियस, कुछ भी और फंसाएंगे नहीं, डायरेक्ट आप बोल सकते हो, वो बोलेंगे भी। ट्रेडिशनल में क्या होता है, वो मेंटेनेंस फीस, ये फीस वो फीस ये सब डालता है, सो यू हैव टू यू नो चेक दैट ऑल्सो फॉर ट्रेडिशनल। एक्सेसिबिलिटी हाइल्ड में ऑनलाइन है, सब ऑनलाइन होता है भाई, आजकल ऑनलाइन का जमाना है तो सब ऑनलाइन होता है, तो वाई वुड यू अवॉइड दिस, राइट। तो इसलिए यू कैन ओपन एन अकाउंट इन हाइल्ड। और ट्रेडिशनल में ऑनलाइन ऑफलाइन है, बट व्हेन यू कॉल ऑनलाइन ना, व्हाट दे विल डू यू, दे विल टेल नियरेस्ट ब्रांच विजिट करो,
एंड गो एंड टॉक टू द रिप्रेजेंटेटिव। ऑलराइट गाइस, तो ये वीडियो इधर ही एंड करते हैं। आई थिंक यू हैव कवर्ड HYSA के बारे में सब कुछ। आपको अगर कुछ क्वेश्चन है तो प्लीज़ यार कमेंट करना, मुझे डायरेक्ट मैसेज मत करना या ईमेल मत करना। प्लीज़ कमेंट अगर करते हो तो मैं उधर रिप्लाई करता हूँ, एंड दैट कैन हेल्प अदर पीपल ऑल्सो। लाइक करो, प्लीज़ लाइक करो, मेरे मिले बहुत मोटिवेशन मिलता है यार। लाइक करो, शेयर करो विथ योर फ्रेंड्स एंड सब्सक्राइब टू माई चैनल माहौल क्रिएटर।